नमस्कार, मैं हूं पीयूष त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम सितारे हमारे। आप सभी दर्शकों का इस कार्यक्रम में स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि कैसे स्मरण शक्ति को मजबूत किया जा सकता है। जी, इसके अलावा आपके फोन कॉल्स होंगे, आप सीधे फोन करके अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। हमारा फोन नंबर है 07714008777। अब से आधे घंटे तक लगातार ये फोन लाइन खुली रहेगी और हमें आपके फोन का इंतजार रहेगा। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं, जानते हैं आज का पंचांग। आज शुभ संवत 2077 शक 1942, सूर्य दक्षिणायन का, भाद्रपद महीने के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि और दिन शुक्रवार, आज दशमी 2:03 तक। आज मृगशिरा नक्षत्र रात्रि को 5:24 तक। आज चंद्रमा वृषभ राशि में होंगे। आज का राहु काल 10:32 से 12:08 तक। दोस्तों, ये तो था पंचांग और अब बात करते हैं एनर्जी की। सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियों से मुक्ति पाने के लिए स्वयं को और अपने परिवार को ऊपरी बाधाओं से सुरक्षित रखना चाहिए। अब बड़ा प्रश्न ये है कि ये ऊपरी बाधाएं होती क्या हैं? ये हिडन प्रॉब्लम्स होती हैं जो दिखाई नहीं पड़ती हैं, जो अलग अलग तरह के ब्लेसिंग्स के कारण होती हैं, अलग अलग तरह के शापों के कारण होती हैं। ये नकारात्मक शक्तियां दूर होती हैं यदि आप बटुक भैरव मंत्र पढ़ें। भगवान बटुक भैरव की पूजा करने से आपके जीवन में नकारात्मक चीजें चली जाती हैं, ऊपरी बाधाएं अहित नहीं कर सकती, इसलिए हमारे यहाँ नित्य पूजन करना चाहिए। यदि आपकी जन्म कुंडली में शनि से संबंधित परेशानियां हो, शनि की पीड़ा हो, तो भगवान भैरव का पूजन करना चाहिए। भगवान भैरव का पूजन कलयुग में बड़ा फलदायी होता है। कहते हैं कलयुग में भैरव जो है वो जागृत देवता है और इस लिहाज से भगवान भैरव की पूजा करना चाहिए। आइए हम देखते हैं कि भगवान भैरव की पूजा में किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। भक्ति के साथ भगवान भैरव का पूजन करें, स्मरण मात्र से भगवान कष्ट दूर कर देते हैं। आमतौर पर दुर्गा जी के मंदिर पर 2 भैरव की मूर्तियां रहती हैं, एक काल भैरव, एक बटुक भैरव। हम आज बात कर रहे हैं बटुक भैरव की, कि भैरव की जो भक्त हैं वो निर्भय हो जाते हैं। भैरव अपने भक्तों की हमेशा रक्षा करते हैं, इसलिए रक्षक देवताओं की उपमा इन्हें मिली गई, उपाधि मिली गई। अब ये देखते हैं कि भैरव की प्रसन्नता के लिए क्या करना चाहिए। तो अष्टोत्तर शतनाम का पाठ करें, बटुक भैरव अष्टोत्तर शतनाम का पाठ करें और अष्टमी से 21 दिन तक पाठ करें तो परेशानियां दूर होती हैं, घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। बड़ा प्रश्न ये है कि भैरव की पूजा कब करनी चाहिए। तो शत्रु बाधा के कारण, यदि आपके जीवन में शत्रु बाधा है तो आटे की लोई बनाकर दिया जलाएं और तिल के तेल का दीपक लगाएं और फिर उसमें बटुक भैरव मंत्र का एक माला रोज जपना चाहिए। जैसे इसका मंत्र तो बड़ा है, ओम ह्रीम बम बटुकाय आपद धारणाय कुरु कुरु बटुकाय बम ह्रीं ओम। ये ऐसे आगे पीछे भी आरती लगी, ओम ह्रीम बम बटुकाय आपद उद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय बम ह्रीं ओम। मगर हमारे सामान्य दर्शकों के लिए ओम बम बटुकाय नमः इस मंत्र का जप करें, या ओम बम बटुक भैरवाय नमः ऐसा भी जप सकते हैं। रुद्राक्ष की माला से इस मंत्र को जपें। हर रविवार को भैरव के मंदिर में दर्शन करें और रविवार को काली कुत्ते को आहार दें। दोने में 4 मुट्ठी आटा चीनी मिलाकर के पीपल के तने में रखें तो आपकी जीवन की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और सकारात्मक ऊर्जा आपके परिवार में आती है। बहुत सारे घर ऐसे हैं जिसमें से लगातार सब लोग रोगी रहते हैं। कोरोना काल में इसकी बड़ी परेशानी देखने में आ रही है कि घर में सब सर्दी के मरीज हैं, डर के मारे हम हॉस्पिटल भी नहीं जाते। तो ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए? तो अपने घर में, चूँकि कई बार ऐसा होता है कि सीजनल होता है, इसलिए अगर गंभीर बीमारी नहीं है तो आप अपने घर में थोड़ी आहार का पथ्य का ध्यान रख करके बढ़िया कर सकते हैं, स्वस्थ हो सकते हैं। लोटे में एक जल रखें, बटुक भैरव अष्टोत्तर शतनाम का पाठ करें। पाठ के बाद जल को पूरे घर में छिड़क देवे तो आप देखेंगे कि उस जगह पर पॉजिटिव एनर्जी आती है और लोग बेहतर होने लगते हैं। अब बटुक भैरव को प्रसन्न करने के लिए, जैसे मैंने कहा कि बटुक भैरव मंत्र है, ओम बम बटुकाय आपद धारणाय कुरु कुरु बटुकाय बम ह्रीं ओम। इस मंत्र को 108 बार जपना चाहिए, या फिर ओम बम बटुकाय नमः इस मंत्र को, या फिर ओम बम बटुक भैरवाय नमः इस मंत्र का जप करना चाहिए। ये 3 मंत्र हैं, सुविधा से आप इनमें से किसी एक मंत्र का पाठ कर सकते हैं। तो अब 12 राशियों का सफर शुरू करते हैं। 12 राशियों में पहली राशि आती है मेष, और इस राशि वाले जातकों के लिए देखते हैं कि आज का दिन कैसा रहेगा। सबसे पहले तो देखते हैं कि इस राशि में मंगल 12वें स्थान में बैठे हैं और साथ में चंद्रमा राहु से आक्रांत है। मतलब ये 2 परेशानियां आपको दिखाई पड़ती है। जब चंद्रमा राहु से आक्रांत हो तो आप जाने रहिए कि आपको कन्फ्यूजन हो सकता है, खासकर जब चंद्रमा 3रे स्थान में हो।
लग्न में राहु हो, तीसरे स्थान में, भाग्य स्थान में, पांचवें स्थान में राहु हो, या लग्नेश, तृतीयेश, पंचमेश, भाग्येश इनके साथ कोई संबंध बनाता हो तो भ्रम बहुत ज्यादा होता है। तो मेष राशि वाले जातकों को यही देखना है कि एक अपनी सेहत, क्योंकि मंगल 12वें स्थान में बैठे हैं और तीसरे स्थान में चंद्रमा राहु, भ्रम बहुत ज्यादा होगा, इससे बचना होगा। करना क्या चाहिए, तो इस राशि वाले जातकों के लिए चाहिए कि एक गाय को आहार दे, कुत्ते को आहार दे, साथ में सूक्ष्म जीवों की सेवा करें, मतलब एक मुट्ठी शक्कर, एक मुट्ठी आटा किसी पीपल के तने में रखें, केतु और राहु के मंत्र जप करें तो आज का दिन बेहतर होगा। बात कर लेते हैं दोस्तों वृषभ राशि की। इस राशि वाले जातकों के लिए देखते हैं कि इनके लिए दो परेशानियां, क्योंकि 8वें स्थान में गुरु और केतु एक साथ बैठे हैं, तो ये एक दो परेशानी तो ये हो गई, और दो परेशानी ऊपर भी है, मतलब राहु, चंद्रमा और शुक्र धन स्थान में बैठे हैं। जब भी राहु कहीं बैठे तो निश्चित तौर पर जानिए वहां बाधाएं आ सकती है, मतलब सांपत्तिक विवाद हो सकते हैं, बेवजह के विवाद हो सकते हैं, मामला लिटिगेशन में जा सकता है, बच के रहना है। क्या करना चाहिए, तो इस राशि वाले जातकों को चाहिए कि जल्दी से उठें, भगवान सूर्य को अर्घ्य दें, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें तो आज का दिन बेहतर होगा। बात कर लेते हैं दोस्तों मिथुन राशि की। इस राशि वाले जातकों के लिए देखते हैं कि इनकी परेशानी क्या है। 8वें स्थान में पड़े हुए हैं शनि और लग्न में पड़े हुए हैं राहु। लग्नस्थ राहु, जैसे मैंने कहा कि चंद्रमा राहु से आक्रांत होकर बैठा है, ग्रहण दोष बनाता है। 8वें स्थान में शनि है, तो राहु, चंद्रमा और शनि तीन ग्रहों की खराबी है, और इसके लिए आपको काले तिल का दान करना चाहिए। इसके अलावा आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना चाहिए, भगवान सूर्य को अर्घ्य देना चाहिए, थोड़ा सा पंजीरी निकालें, भगवान शिव का पूजन करें, खीर का दान करें तो आज का दिन बेहतर होगा। बात कर लेते हैं दोस्तों कर्क राशि की। अगर अब इस राशि में देखें तो फिर 3 परेशानियां दिखाई पड़ती हैं। हालांकि एक परेशानी बेहतर परेशानी है और 2 परेशानियां परेशानी की वजह है। इसमें बैठे हैं 12वें स्थान में चंद्रमा, राहु और शुक्र, और 6ठे स्थान में बैठे हैं बृहस्पति और केतु, यानी 5 ग्रह इस राशि वाले जातकों के लिए परेशानी की वजह बन सकते हैं। इसमें आकस्मिक हानि, शरीर की परेशानियां, बेवजह की चिंताएं, रोन की चिंता, व्याधि की चिंता, शत्रुओं की चिंता, ये तरह की परेशानी हो सकती है। मगर एक अच्छी बात यह है कि 7वें स्थान में शनि, दोस्त अच्छे हैं और भाग्य स्थान में मंगल पड़े हैं। सारी भागदौड़ के बाद में भी आपको फायदा हो जाएगा, मगर बॉसेस की नाराजगी जरूर हो सकती है। यद्यपि मंगल 12वें स्थान में, मगर चूंकि दशमेश होकर बैठे हैं, अपने स्थान से 12वें हैं, इसलिए हो सकता है कि घर के बुजुर्ग या आपके बड़े बॉसेस आपसे नाराज हो जाएं। करना क्या चाहिए, तो फिर इस राशि वाले जातकों के लिए देखते हैं कि भगवान हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, मसूर की दाल, गुड़ का दान करें तो आज का दिन बेहतर होगा। बात कर लेते हैं दोस्तों सिंह राशि की। क्या इस राशि में भी कुछ परेशानी है? जरूर परेशानी है भाई। हम परेशानियों का जिक्र करते हैं कि अच्छाई तो फिर आपके पास में है, परेशानियां हम समझा देते हैं। देखिए आपके 11वें स्थान में चंद्रमा राहु है, इसका असर आप तो आमतौर पे आपके विचारों पर पड़ता है, आपके काम पर पड़ता है, तो एक डिसीजन में डेनिमा दिखेगा, क्योंकि हाउस ऑफ रूटीन में बैठ गया है चंद्रमा राहु। और फिर इसके बाद हम देखते हैं कि ये चंद्रमा राहु शुक्र 11वें स्थान में है, तो फाइनेंस का क्रंच होना, रूटीन में एकाग्रता नहीं होना, मन भटकते रहना, कंफ्यूजन होना, ये सारी चीज़ें हो सकती है। करना क्या चाहिए, तो बृहस्पति के मंत्र का जप करें और नारियल और केले का दान करें, साथ में बड़ों का आशीष लें तो आज का दिन बेहतर होगा। बात कर लेते हैं दोस्तों कन्या राशि की। इस राशि में ज़्यादातर ग्रह ठीक ठाक बैठे हैं, मगर चंद्रमा राहु फिर भी यहाँ 10वें स्थान में बैठे हैं। अगर ये अकेले राहु होते तो बहुत अच्छा था, मगर शुक्र राहु से आक्रांत, यानी भाग्येश भी राहु से आक्रांत होकर के बैठे हैं। और जब कन्या राशि में देखें तो एकादशीश भी राहु से आक्रांत होकर बैठे हैं, मतलब कहीं ना कहीं रूटीन, आपकी अपॉर्चुनिटी, ये दोनों ही बाधित होती नजर आ रही है। अदरवाइज सारी चीज़ें ठीक है। 7वें स्थान में मंगल बैठे हैं, सूर्य बुध 11वें स्थान में लाभ की स्थिति में बैठे हैं, तो थोड़े से अपॉर्चुनिटी को आप मिस कर सकते हैं। जो बड़ी अपॉर्चुनिटी आपकी लाइफ में आई है, करना क्या चाहिए, तो महामाई के दर्शन करें, शुक्र के मंत्र जप करें, थोड़े से खीर का दान करें तो आज का दिन बेहतर होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों तुला यानी लिब्रा की। इस राशि वाले जातकों के लिए भी देखते हैं कि कुछ परेशानियां हैं। परेशानियां ये हैं कि आपके 3रे स्थान में चंद्रमा राहु शुक्र बैठे हैं। ये शुक्र की प्लेसमेंट बहुत अच्छी नहीं होती, हालांकि अष्टमी शुक्र के भाग्य स्थान में, तो ऐसा कुछ लोग कह सकते हैं कि ये हाउस ऑफ अपॉर्चुनिटी में बैठा हुआ शुक्र आपको लाभ देगा, पर चूंकि राहु के साथ में है, चंद्रमा के साथ में, तो मुझे से लगता है कि थोड़े से बाधाएं बढ़ सकती है। करना क्या चाहिए, तो इस राशि वाले जातकों को पहले तो रूटीन में सावधान है, क्योंकि गुरु के साथ में केतु है। अकेले गुरु बहुत अच्छे, मगर गुरु के साथ में केतु का योग कहीं पर दैवी शक्तियों की कृपा देता है और वहीं पर साथ में थोड़े से केयरलेस भी देता है, और इसके कारण अब उलझन और केयरलेस, ये 2 चीज़ें आपके लिए परेशानी है। मतलब आपको रूटीन में कॉन्शियस रहना और साथ में भगवान शिव की पूजा करते रहनी है। भगवान शिव का पूजन करें, काले तिल का दान करें और साथ में मंत्र ओम नमः शिवाय, इस मंत्र का जाप करें तो आज का दिन बेहतर होगा। बात कर लेते हैं दोस्तों वृश्चिक राशि के। राहु सबसे ज़्यादा खराब
इस राशि में है, क्योंकि इस राशि में राहु अष्टम स्थान में, इसलिए इस राशि के जातकों को ज़्यादा गंभीरता से समझना पड़ेगा। 2 राशियां ऐसी हैं जिनमें राहु 8वें और 12वें बैठे हैं। कर्क राशि में राहु 12वें बैठे हैं और वृश्चिक राशि में राहु 8वें बैठे हैं। तो जैसा कर्क राशि वाले जातकों के लिए हानि की वजह है, वैसे यहाँ पर राहु जो है वो विवाद की वजह है, और दिन भर विवाद की नई नई तासीर मिलती रहेगी। और ऐसी स्थिति में आपको चाहिए कि आप बहुत शांत चित्त से अपनी रूटीन को एग्जीक्यूट करें, क्योंकि बहुत अच्छी चीज़ें भी है आपके साथ में। यदि हम इस राशि वाले जातकों के लिए देखते हैं कि लॉर्ड ऑफ लग्न है, तो मीन राशि में होकर के बैठा, मतलब संतान को लेकर अच्छी खबरें मिलती, मगर 8वें स्थान के राहु के कारण काफ़ी परेशानियाँ आ सकती हैं, विवाद हो सकते हैं, बेवजह के तनाव हो सकते हैं। अवसर यानी भाग्येश अष्टम स्थान में है तो अवसर आपसे चूक सकते हैं। यहाँ पर जो शुक्र है वो बहुत अच्छा है, यानी द्वादशी शुक्र अष्टम स्थान में है, तो मुझे लगता है हानियों से फिर भी बचे रहेंगे, मगर परेशानियां जरूर आ सकती हैं। क्या करना चाहिए? तो आप भगवान शिव का पूजन करें, खीर का दान करें, तो आज का दिन आपके लिए बेहतर होगा। बात कर लेते हैं दोस्तों धनु राशि की। इस राशि में अब चंद्रमा राहु 7वें स्थान में बैठ गए और लग्न में गुरु के साथ में केतु है। लग्न में गुरु और केतु, ऐसे बोलते हैं कि ये केंद्राधिपति दोष देता है बृहस्पति, और साथ में चंद्रमा राहु आपके मैरिटल लाइफ को डिस्टर्ब कर सकता है, आपके एसोसिएटेड लाइफ को डिस्टर्ब कर सकता है। करना क्या चाहिए? तो जल्दी से उठे, भगवान सूर्य को अर्घ दें, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें और थोड़े से पंजीरी का दान करें, तो आज का दिन बेहतर होगा। बात कर लेते हैं दोस्तों मकर राशि के। अब बारी अब राहु के 6ठे स्थान में, तो ये प्लेसमेंट काफ़ी अच्छा है, मगर चंद्रमा सप्तम शुक्र 6ठे स्थान में बैठे हैं। यहाँ लाइफ पार्टनर की सेहत बहुत अच्छी नहीं है। ऐसी स्थिति में कुछ करना होगा। करना क्या चाहिए? तो आपको चाहिए कि आप हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, मसूर की दाल गुड़ का दान करें, और साथ में देखिए कि 12वें स्थान में गुरु के साथ में केतु है। 1 रोटी गुड़ के साथ गाय कुत्ते को खिलाएं, और साथ में फिर थोड़े से चने की दाल और मसूर का भी दान कर दें, तो आज का दिन बेहतर होगा। बात कर लेते हैं तो कुंभ राशि की। इस राशि में अब जो ग्रहों की स्थितियां, उसमें सबसे मजबूत ग्रह शनि जो है 12वें स्थान में बैठ गया। चूंकि शनि मांदी है, माने बहुत स्लो है, इसलिए इसका असर काफ़ी गंभीर हो सकता है। इसी को आप लोग 7.5 शनि बोलते हैं। शनि चूंकि लग्नेश होकर 12वें स्थान में बैठे हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा असर इसका ऑर्थोपेडिक सेक्शन में होता है, मतलब अस्थियों पर होता है, बदन का दर्द। जो लोग 35 से ऊपर हैं उन पर थोड़ा सा ऑर्थोपेडिक पेन होगा, और आकस्मिक हानि हो सकती है, खर्चे बढ़ सकते हैं, ये परेशानियाँ हो सकती हैं। मगर अच्छी बात यह है कि आपको लाभ बढ़िया होता रहेगा, कमाई आपकी बढ़िया, क्योंकि 11वें स्थान में गुरु केतु है। मगर फिर वहाँ कुछ खराब है कि 5वें स्थान में राहु चंद्रमा से आक्रांत होकर बैठे, जब रोगेश पंचम स्थान में बैठे, जिसका मतलब होता है कि संतान के हेल्थ को लेकर थोड़ी चिंतित हैं, उनके करियर को लेकर चिंतित हैं, और साथ में उनको आपके खुद की ज़िंदगी में एकाग्रता थोड़ी सी कम हो रही है। क्या करना चाहिए? तो इस राशि वाले जातकों के लिए निदान तो एक ही है भाई, कि सबसे पहले तो आप शनि के मंत्रों का जप करें, फिर राहु के मंत्रों का जप करें, और सब मिला के गुरु के मंत्रों का जप करें, और साथ में पीली वस्तु का यानी चने की दाल गुड़ का दान करें, तो आज का दिन बेहतर होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों मीन पैशंस की। इस राशि वाले जातकों के लिए देखते हैं कि सारे ग्रह ठीक ठाक बैठे हैं। यदि आप यहाँ पे चंद्रमा राहु और शुक्र को देख लें 4थे स्थान में छोड़ करके, बकाया सारे ग्रह ठीक हैं, यानी अच्छे स्थान में सूर्य बुध बैठे, मेंटल कंडीशन अच्छी होगी, लग्न में मंगल है, आपके साथ एनर्जी लेवल भी काफ़ी अच्छा होगा। शनि 11वें स्थान में लाभ भी होगा, 10वें स्थान में बृहस्पति, आपके वर्क प्लेस में भी आपको काफ़ी सुरक्षा है। मगर सिर्फ 4थे स्थान में चंद्रमा राहु के कारण संतान को लेकर के चिंतित होना, या परिवार को लेकर चिंतित होना, या परिवार में बुजुर्गों के स्वास्थ्य को लेकर चिंतित होना, ये सारी चीजें दिखाई पड़ सकती हैं, क्योंकि ये भी चंद्रमा राहु का प्रभाव है। करना क्या चाहिए? तो इस राशि वाले जातकों के लिए महामाया का दर्शन करना, महामाया की पूजा करना, और साथ में घी का दिया जला करके वहां दुर्गा स्तुति का पाठ करना आपके लिए फायदेमंद होगा। तो दोस्तों ये तो था मेष से लेकर मीन का। फेसबुक दोस्त जुड़ चुके हैं, सुबोध शर्मा, विनोद कुमार, इसके अलावा बहुत सारे दोस्त, इसके साथ ही हमारे साथ राजकुमार जी और अंशु जी जुड़ चुके हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। टीवी की आवाज बंद कर दें, और राजकुमार जी आप सबसे पहले डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस बताएं। जी राजकुमार जी नमस्कार। गुरुदेव प्रणाम जी। प्रणाम। जन्म तिथि है 10/5/97 और समय बता दें। 1:30 दोपहर में। जन्म स्थान बता दें। कोरबा। जी बता दें, क्या जानना चाहते हैं? इसका भविष्य के बारे में जानना है सर, और शादी वगैरह कैसे होगा, कब तक? ये लड़की है लड़का है? लड़की है सर। पढ़ाई क्या कर रही है भैया? अभी BA फाइनल में है। चलिए, BA फाइनल में, शादी कैसे होगी?
और आगे करियर कैसे रहेगा। इस बच्ची का जन्म लग्न सिंह है, लग्न में मंगल और राशि इसकी मिथुन है। इसके लग्न में मंगल है, इसने काफ़ी एनर्जी बहुत ज़बरदस्त है। दशम स्थान में शुक्र है। थोड़ा सा मुझे से लगता है थोड़ा सा आलस्य हो सकता है, क्योंकि तृतीय अपने स्थान से अष्टम स्थान में है, शनि केतु 8वें स्थान में। तो मुझे से लगता है कि इस बच्चे को मैथ्स जैसे सब्जेक्ट्स में थोड़ी तकलीफ आएगी। मगर अच्छी बात यह है कि लग्न में मंगल है, तो शादी से पहले इसके मंगल की शांति के लिए कुंभ विवाह कराना जरूरी होगा। जहाँ तक सवाल करियर का है, तो मुझे लगता है शुक्र की दशा चल रही है, शादी जल्दी से हो सकती है, आसानी से हो सकती है। क्या करना चाहिए, तो शादी से पहले कुंभ विवाह कराएं। करियर में इसे अभी पोस्ट ग्रेजुएशन जरूर करा दें, और पोस्ट ग्रेजुएशन ऐसे कराएं कि जैसे आप बीए के बाद में बीएड करा दें, ताकि कोई अप्लाइड कोर्सेज पढ़ाने से आपको उस बच्ची को नौकरी जल्दी आसानी से मिलेगी। उसके बाद ये पीजी करें, पोस्ट ग्रेजुएशन करें। बड़ा प्रश्न ये है कि क्या इसकी शादी हो सकती है जी इस वक्त, तो मुझे लगता है नवंबर 2020, अगर आप चाहें तो निश्चित तौर पर इस बीच में शादी हो सकती है। पर अगर नहीं हुई तो क्या होगा, तो फिर 1 साल शादी रोक सकती है। अप्रैल 2021 के बाद में फिर आप ट्राई कर सकते हैं। जहाँ तक सवाल करियर का है, मुझे लगता है करियर में कहीं कोई परेशानी नहीं। इस समय शुक्र की दशा है, वजन बढ़ सकता है, तनाव ज़्यादा है, थोड़ा सा वर्कआउट करना चाहिए, दुर्गा स्तुति का नित्य पाठ करना चाहिए। इससे इनके जीवन में आने वाली परेशानियाँ दूर होंगी। याद रखें, शुक्र की दशा में तनाव बढ़ सकता है और साथ में वजन भी बढ़ सकता है जी। हमारे साथ अगले कॉलर है अंशुल। अंशुल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। बताइए क्या जानना चाहते हैं। जी पंडित जी प्रणाम। जी प्रणाम। पंडित जी, डेट ऑफ बर्थ है 27/12/1999। ओहो। और समय सुबह 10 बजे। जन्म स्थान ये बिलासपुर जिला है। जी बताइए क्या जानना चाहते हैं बेटा। पंडित जी, ये मेरे भाई का है, ये पंडित जी इसका करियर कैसा रहेगा, और ये किसी की बात नहीं सुनता है, और इसके दोस्ती भी बहुत गंदी है, तो पंडित उपाय है क्या जिससे कि ये ठीक हो सके। दोस्ती गंदी है, पढ़ाई नहीं करता है। किस क्लास में है बच्चा ये? पंडित जी ITI कंप्लीट किया है अभी। ITI कंप्लीट किया है, और जानना चाहते हैं कि इसका जीवन कैसे रहेगा। तो हम आपको बता दें कि इस बच्चे का जन्म लग्न कुंभ है और इसकी राशि सिंह है। इसके लग्न में मंगल है, इसलिए इसमें आमतौर पे एनर्जी काफ़ी ज़्यादा होगी। कुंभ लग्न में तृतीय मंगल होता है, वो लग्नस्थ हो तो थोड़ा बच्चा इम्पेशेंट होता है, थोड़ा फायरी होता है, थोड़ी एलर्जी की जैसी परेशानियां हो सकती हैं, क्योंकि नीच का शनि 3rd हाउस में बैठा है। तो पेट की तकलीफ होना, एमीबियासिस होना, गुस्सा होना, चिड़चिड़ापन, ब्ला ब्ला ब्ला। ऐसे बच्चों को आमतौर पर चोटें लगती है, क्योंकि बहुत स्पोर्टी नेचर के होते हैं। करना क्या चाहिए, एनर्जी इस समय आमतौर पर इस तरह के बच्चे जो टीनेजर्स हैं, इनमें थोड़ी सी एज का प्रभाव पड़ता है। इसके चलते फ्रेंडशिप बहुत होती है और अपने पेरेंट्स की कम इज्जत कर पाते हैं, थोड़े से फायरी हैं। क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले तो इनकी काउंसलिंग कराएं, पेरेंट्स की काउंसलिंग कराएं, जरूरी है। इसके अलावा इस बच्चे से है कि नित्य हनुमान चालीसा का पाठ करें, हनुमान जी का दर्शन करें। और मुझे लगता है कि 3 वर्ष 2022 अक्टूबर के बाद में इस बच्चे में काफ़ी गंभीरता आएगी और ये अपने करियर को देख पाएगा। मगर फिलहाल इस वक्त इनको परेशानी जरूर है, और ये परेशानी यही है कि इनके करियर में काफ़ी ज़्यादा बाधाएं हैं। माता पिता चाहें तो मंगल का व्रत करें, नमक तेल का त्याग करके मंगल स्तोत्र का पाठ करें, तो भी काफ़ी फायदा हो सकता है। याद रखें, इस बच्चे के लिए एक 4 कैरेट का 4 कैरेट का जामुनिया और एक 4 कैरेट का ऑनेक्स इस बच्चे को पहनाना चाहिए। ओपल ऑनेक्स का योग पहना सकते हैं। 4 कैरेट का ओपल पहना दें और 4 कैरेट का जामुनिया सेंटर फिंगर में और अनामिका में फायदेमंद रहेगा। चलिए, अब हम आज चर्चा कर रहे थे कि किसी भी व्यक्ति के जीवन में जब कष्ट आवे तो उसे क्या करना चाहिए। हमारे भारतीय सनातन में कष्टों की निवृत्ति के लिए भगवान के नाम का जाप का विधान है कि मंत्र का जप करना चाहिए। ऐसे बोलते हैं कि यदि घर में बहुत ज़्यादा नकारात्मक ऊर्जा हो और लगातार आप परेशानियों से घिर रहे हो, तो ऐसी स्थिति में आपको चाहिए कि बहुत गंभीरता से अपनी परेशानी को समझ करके और फिर बटुक भैरव मंत्र का जप करना चाहिए। बटुक भैरव मंत्र का जाप बड़ा आसान है। संध्या काल में, मतलब निशा काल जब प्रारंभ हो जाए, तो बटुक भैरव का विग्रह अपने मंदिर में रखिए, स्नान करके और फिर रुद्राक्ष माला ले लें। सबसे पहले बटुक भैरव मंत्र, बटुक जी का पूजन करें। बड़ा आसान है। ओम बम बटुकाय नमः, इस मंत्र से अर्घ्यपाद्य आचमनी षोडशोपचार से भगवान का पूजन करके और फिर आटे की लोई में दिया बना करके, तेल का दिया बना करके पूर्वाभिमुख रख लें। दाहिनी तरफ कलश, मतलब जल से भरा हुआ लोटा रख लें, और फिर मंत्र का जप का संकल्प करें कि मैं अमुक नामाला अमुक नामाली आज अपने सभी कष्टों की निवृत्ति के लिए बटुक भैरव मंत्र का जाप करूंगी या करूंगा। और एक बढ़िया उपाय है कि 11 माला
एक दिन में और 18 दिन का अगर व्रत करें तो इससे कष्ट दूर हो जाते हैं। ये आपत्ति के सारे कष्ट हैं। यदि आपके ऊपर में कोई झूठा केस चल रहा हो, कोई बड़ी हानि हो गई हो, कोई बड़ा डिस्प्यूट हो रहा हो और आपको लगता हो कि बिल्कुल हानि तय है, ऐसी स्थिति में बटुक भैरव मंत्र का जप करना चाहिए। सभी प्रकार के विरोधों की निवृत्ति होती है। तो इसका मंत्र बड़ा आसान है, ओम ह्रीम बम बटुकाय आपत उद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय बम ह्रीम ओम। ये आगे पीछे व्याहृति हैं, बड़ी सावधानी से मंत्र को 11 माला 18 दिन का जब संकल्प करना चाहिए, पर निशा काल में करना चाहिए। अब देखिए इससे परेशानियां दूर होंगी। तो दोस्तों हमारे फेसबुक दोस्तों के साथ अब आपसे भी विदा लेने का समय, आपसे इस केवल वक्त में विदा ले रहे हैं, मगर कल हम फिर हाजिर होंगे इस वादे के साथ। आज विदा लेते हैं। आप अपने घर में रहें, खुश रहें। कोरोना की महामारी है, डिस्टेंस का पालन करें, मास्क लगा कर रखें, सैनिटाइजर यूज़ करें और अपने आप को बचा कर रखें। आपकी ज़रूरत देश को भी, परिवार को भी। कल हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। तब तक मुझे दी इजाज़त। नमस्कार।